डेली सब्ज चारा जो है ना वो काटने की ज़रूरत नहीं होती। या तो ये लूसन की है जो है लूसन को खुश्क करके वो डालते हैं, या फिर जो है ये रोड ग्रास ड्राई जो होता है वो डालते हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं ये डालते हैं। या बरसीम जो है उसको खुश्क करके तो वो रख लेते हैं, स्टोर करके वो डालते हैं। ये पोर्शन बकरियों का है। ये जो है ये पट्ठे हैं सारी छोटी, छोटे बच्चे जो हैं, और वो सामने सारे मेल खड़े हैं। तो इनका इतना ज़्यादा कोई वो चीज़ें नहीं है कि इनके लिए सब चारा कहाँ से अरेंज करे, बाकी चीज़ें